यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ अक्सर बुलडोजर एक्शन को लेकर चर्चा में रहते हैं। इस बीच यूपी के बलिया से अब हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहां बीजेपी के कैंप कार्यालय पर ही बुलडोजर चला दिया गया है। बीजेपी के जिला उपाध्यक्ष के कैंप कार्यालय को जिला प्रशासन ने बुलडोजर से जमींदोज कर दिया है। कार्यालय पर बुलडोजर की कार्रवाई से बलिया के भाजपा के जिला उपाध्यक्ष सुरेंद्र सिंह ने भी कड़ी नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहां दम था। सुरेंद्र सिंह ने भड़कते हुए कहा कि सपा सरकार में लोकतंत्र था, भाजपा में लोकतंत्र ही नहीं है। उन्होंने कहा कि भाजपाइयों ने ही बीजेपी का कैंप कार्यालय तोड़वा दिया। सुरेंद्र सिंह ने जिला प्रशासन पर भी गंभीर आरोप लगाए और प्रशासन के खिलाफ धरने पर बैठ गए।